तो हेलो दोस्तों, आप सभी को और आप सभी के परिवार को हमारी ओर से नव वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। और हमारी ओर से आप सभी के लिए दो लाइन है, अगर अच्छी लगे तो कमेंट में बताना कि नव वर्ष तुम्हें मंगलमय हो, नित्य नई सफलताएं पाओ, ये वर्ष तुम्हें दे हर्ष सदा, उन्नत पथ पर बढ़ते जाओ। नव वर्ष तुम्हें मंगलमय हो। नव वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं।